हमारे घर वाले हिचकी आने पर अक्सर ही पानी पीने का कहते हैं, जो कि सच भी है पर पूरा नहीं। अगर 5 सेकंड में हिचकी रोकनी है तो ये तो जानना ही पड़ेगा कि भैया उसके पीछे माजरा क्या है। पहला, जो लोग ज्यादा ही जूस में आकर बहुत तीखा खा लेते हैं तब उन्हें हिचकी आती है। दूसरा, हमारे लंग्स के नीचे वाले डायफ्राम में कुछ गड़बड़ी होने के कारण ज्यादा ही हवा एक साथ लंग्स के अंदर आ जाती है और उससे बहुत कुछ इधर उधर हो जाता है जिससे हिचकी आती है। हाँ, अब आते हैं मुद्दे पर। देखो, पहले कारण के लिए पानी आवश्यक ही है और ठंडा वाला। घर वाले ऐसे ही थोड़ी पानी पीने का बोलते हैं। और दूसरे कारण में आप अगर पूरी की पूरी सांस छोड़कर रिलैक्स हो जाओ और वापिस एक ऊंडी सांस भरो, ये कार्य 1 से 2 बार करने से कुछ ही सेकंड में हिचकी उड़न छू हो जाएगी। वो कौन है जिसकी पूरी जिंदगी में हिचकी बंद ही नहीं हुई?